Yeah, online students, if I'm audible, please write it in the chat box. Online students. If I'm audible, please write it in the chat box so that we can start. Is the voice crystal clear? Yeah. Okay, so I think that we have already completed. How many questions have we completed up till now? 80? Yeah? Everyone? Are you all with me? Okay, I hope your environment studies is going on very nicely, because environment is very, very important component, right? As we are doing the environment module, it is very, you can say, befitting that yahan se start karna hai kya? Yeah, okay, it is very befitting that since always you can say think about the environment, so I had a, you can say, goal. I will not say dream, but a goal that whenever I can afford, I'll, you can say, buy an electric car so that we can save the environment. Right, so I just bought an electric car. Kyun bhai, environment module chal raha hai. Let us contribute positively for it. Chalo. Now, the Environment Protection Act 1986 empowers the government of India to, right, state the requirement of public participation. Abhi kya hai? Environmental Protection Act hai. Right, 1986. Iske baare mein sab kuch aapne padha hua hai. Right, to jo genetically modified crops authority yahan se aa raha hai. Right. A lot of authorities are coming from here, and this has been made in the aftermath of Bhopal gas tragedy. So, ye sab isko comprehensively padho, repeatedly iske upar questions UPSC puch raha hai. Right? So, what is it saying? Isme ye bhi hai na? It also gives you the process for what? Right? Environment impact assessment. Yes or no? Right? So, ye sab cheezo ke baare mein aapko pata hona chahiye. I have also given you the playlist for the environment sessions. Okay, so those who are interested can go through it. One or two people message me that they are finding those environment sessions really helpful. Okay, so state the requirement of public participation in the process of environment protection and procedure and manner in which it is sought. Lay down the standards for emission or discharge of environment pollutants from various sources. Kya hoga answer? Dekho, pehla cheez kya bol raha hai? It is giving you what? It is giving you what? राइट कि भाई पब्लिक पार्टिसिपेशन है ना एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का पार्ट. यस और नो? पब्लिक हैव टू बी, यू कैन से, नोटिफाइड कि ये ऐसे ऐसे होने वाला है. राइट, ऑल दिस थिंग्स. सो फर्स्ट इज वेरी वेरी क्लियर. सेकंड देखो, अगेन एक्ट है, ले डाउन द स्टैंडर्ड्स डिस्चार्ज ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूटेंट फ्रॉम वेरियस सोर्स. इसके लिए क्या होगा? इसके लिए कौन सा एक्ट होगा? हाँ, अलग अलग एक्ट्स है ना. सो ऑटोमेटिकली यू कैन से, ये देखो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट. ओके, अगर यहाँ पे आप देखो तो करेक्ट पूछा है ना उन्होंने. एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट ऑथोराइजेस द सेंट्रल गवर्नमेंट टू प्रोटेक्ट एंड इंप्रूव द एनवायरमेंटल क्वालिटी कंट्रोल एंड रिड्यूस द पोल्यूशन फ्रॉम ऑल सोर्सेज एंड प्रोहिबिट और रिस्ट्रिक्ट द, यू कैन से, सेटलिंग एंड और ऑपरेशन ऑफ एनी इंडस्ट्रियल फैसिलिटी ग्राउंड. द एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट वॉज इनेक्टेड इन 1986, ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन टू इंप्रूवमेंट ऑफ द एनवायरमेंट. राइट, देखो, इट एम्पावर द सेंट्रल गवर्नमेंट टू एस्टेब्लिश अथॉरिटीज, राइट, हु आर गोइंग टू मेक टू प्रिवेंट एनवायरमेंटल पोल्यूशन. राइट, ओके, डज नॉट कंटेन एनी प्रोविजन रिलेटेड टू पब्लिक पार्टिसिपेशन. सेक्शन 6 ऑफ द एक्ट अथोराइजेज द सेंट्रल गवर्नमेंट, राइट, रेगुलेट्स पोल्यूशन कंट्रोल नॉर्म्स. तो यहां पे देखो क्या बोला है, यहां पे एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट एम्पावर्स द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू स्टेट द रिक्वायरमेंट्स ऑफ पब्लिक पार्टिसिपेशन इन द प्रोसेस ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन. राइट, सो ऑटोमेटिकली यू विल थिंक दैट ये है तो ये सही होगा. दैट इज व्हाई दिस वाज अ ट्रैप. एंड ले डाउन द स्टैंडर्ड्स फॉर एमिशन, यस, राइट, सो बिकॉज इट इज सेटिंग अप वेरियस अथॉरिटीज.
Clear? So that is why what is going to be the answer? 2 only. Clear? Okay. Chalo, next one is very, very straightforward, simple. Indian Forest Act 1927. अभी इमीजिएटली कॉन्टेक्स्ट क्या देखोगे ये 1927 बोले तो कौन सा आएगा? ब्रिटिश. एंड ब्रिटिश वॉन्टेड टू एक्सप्लॉइट द फॉरेस्ट, राइट? तो ये कॉन्टेक्स्ट में आप बात कर सकते हो. फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैव राइट टू फेल द बैम्बू ग्रोन ऑन द फॉरेस्ट. था क्या पहले बैम्बू? नो. बैम्बू जो है, राइट, फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम बैम्बू वॉज कंसिडर्ड टू बी मेजर फॉरेस्ट प्रोड्यूस. ये करंट अफेयर्स में था 5-10 ईयर्स बिफोर, राइट? नाउ इट हैज बीन कन्वर्टेड इन टू. सो पहले तो नहीं था. सो फॉरेस्ट ड्वेलर्स वेर नॉट अलाउड. यस और नो? व्हाट हैव दे आस्क्ड? सो व्हाट इज गोइंग टू गो? सेकंड वाला पढ़ो सिर्फ. एज पर द शेड्यूल ट्राइब्स एंड फॉरेस्ट एक्ट बैम्बू इज अ माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस. नाउ इट इज यस. क्लियर है नहीं? राइट. सो व्हाट इज द आंसर गोइंग टू बी हियर? 2 एंड 3. क्लियर है नहीं? ओके. Recently, there is growing awareness in our country about the importance of Himalayan nettle, right? Because it is found to be sustainable source of, what is it? Current affairs mein, us time pe tha, right? Himalayan nettle. Himalaya mein kuch mil raha hai. Biodiesel, pulp for the paper industry, textile fiber. Kya eliminate kar sakte ho kuch aap? बायोडीजल वन एलिमिनेट कर देते हो आप, क्योंकि बायोडीजल के लिए बहुत ज़्यादा क्वांटिटी लगेगा. यस और नो? ऐसा ही नेटल वेटल से कुछ होने नहीं वाला है, मुश्किल है थोड़ा. और क्या कुछ एलिमिनेट कर सकते हो क्या? राइट. सो आंसर इज टेक्सटाइल फाइबर, राइट? इट इज अ फाइबर यील्डिंग प्लांट, हैज बिकम इंपॉर्टेंट लाइवलीहुड ऑप्शन फॉर पीपल लिविंग इन द रिमोट माउंटेनस विलेजेस ऑफ हिंदू कुश हिमालय. देर इज अ कम्युनिटी खार हैमलेट इन Darchula district in the western Nepal which produces fabrics from Himalayan nettle. The fabric and the things made from it are sold in local as well as national international market. Right? वो आप देखते हो ना, jute type एक material आता है जिसके bags बिक रहे हैं from Nepal. Right? Himalayan nettle. So it is a textile fiber. Okay? आगे चलो. अभी देखो, ये भी बहुत लॉजिकल है अगर कुछ भी नहीं आता है तो. हाइड्रोजन एनरिच्ड, राइट? क्या कर रहे हो आप? सीएनजी. सीएनजी इज व्हाट? कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस. उसमें क्या डाला है आपने? हाइड्रोजन. हाइड्रोजन मतलब क्या होने वाला है? उसका एनर्जी बढ़ जाएगा. आर यू अंडरस्टैंड? यू मस्ट ऑल बी नोइंग दैट ऑलरेडी yesterday I was in Jamnagar, right? So I saw Reliance ka refinery hai na, refinery ke bahar unhone hydrogen pump already set up kiya hai. And in 2022 already in USA California state more than 2000 cars have been sold by Toyota which are running on hydrogen. Samajh mein aa raha hai nahi aa raha hai? To ye question aapko aa sakta hai. Nitin Gadkari also using the Toyota car hydrogen. Samajh mein aa raha hai nahi aa raha hai? Iske liye ye kya tha? Hydrogen enriched hai ye, right? Buses in public transport, consider the following. The main advantage of the use of hydrogen enriched CNG is the elimination of carbon monoxide emissions. सही है गलत है? सही लग रहा है गलत लग रहा है? सही लग रहा है. क्यों सही लग रहा है? हाइड्रोजन क्लीन फ्यूल है, बट अभी तक CNG है ना, और पूरा एलिमिनेट होगा क्या? एब्सोल्यूट स्टेटमेंट. एलिमिनेट कब हो सकता है? जब पूरा बंद हो जाए. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? बट देर इज गोइंग टू बी सम पार्ट which is going to have incomplete combustion, some part. Absolute statement ban gaya na ye, right? Still, chalo, aage jayenge. As a fuel reduces, dekho, ye kaisa statement hai? Reduces. Thoda alert bano. Ye kya bol raha hai? Direct kya kar raha hai ye? Clear hai nahi? Right? Carbon dioxide and hydrocarbon emission, to ye to sahi lag raha hai, 2. Right? To ye wala chala jayega. Clear hai nahi? Right? हाइड्रोजन अप टू 1/5 बाय वॉल्यूम कैन बी ब्लेंडेड इन सीएनजी. अभी ये फैक्चुअल है, क्लियर है नहीं? बट हमारे पास कोई लेना देना नहीं है फैक्चुअल, क्योंकि दोनों में है 3. सही है गलत है? ऑप्शन हमारे पास, हमको आपको पता है नहीं पता, इट डज नॉट मैटर, राइट?
मेक्स फ्यूल लेस एक्सपेंसिव. लेस एक्सपेंसिव होगा क्या? हाइड्रोजन ऐड कर रहे हो ना, हाइड्रोजन ऐड कर रहे हो, लेस एक्सपेंसिव होगा क्या? क्लियर है? नहीं तो ऑटोमेटिकली आंसर क्या आ गया? कुछ पता था क्या इसके बारे में? बेसिक पता था आपको हाइड्रोजन क्या है, सीएनजी क्या है. लेस एक्सपेंसिव होगा क्या? हाइड्रोजन का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? हाइड्रोजन प्रोड्यूस करना इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस से. क्लियर है? नहीं राइट. सो व्हाट शुड बी द आंसर हियर? लॉजिकली कुड यू डिराइव द आंसर? यस और नो? राइट, सीएनजी तो नेचुरली मिल रहा है, उसके ऊपर आपको ऐड करना पड़ रहा है ना, तो एक्सपेंसिव ज्यादा ही होगा. वो एक प्रोसेस बढ़ गया तो एक्सपेंस बढ़ गया. क्लियर? ओके ये पढ़ लो यार. आज आई कैन नॉट एक्सप्लेन मच, ये तो फैक्चुअल है. आर्टिफिशियल लेक, आंसर क्या है इसका? राइट चलो आगे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज आर पॉसिबल कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ हैवी एंड माइनिंग राइट इन रिवर बेड्स? डिक्रीज सैलिनिटी होगा क्या? राइट, डिक्रीज सैलिनिटी. पोल्यूशन होगा ना, तो टू तो है 100%. राइट, सो इफ टू इज देयर ऑटोमेटिकली यू कैन एलिमिनेट टू. लोअरिंग ऑफ द वाटर टेबल, ओके यू कैन से सो. राइट, सो व्हाट इज द आंसर गोइंग टू बी हियर? टू एंड थ्री, बहुत इजी है, कोई लेना देना नहीं है आपको. राइट, सैंड माइनिंग इन रिवर बेड्स लीड्स टू इंक्रीज इन द वेलोसिटी ऑफ फ्लोइंग वाटर, देयर बाय इवेंचुअली इरोड द रिवर बैंक्स. राइट, सैंड एक्वाफायर हेल्प्स इन रिचार्जिंग द वाटर टेबल, इट्स प्रोग्रेसिव डिप्लीशन इन द वाटर इज अकम्पनीड बाय लोअरिंग ऑफ द वाटर टेबल. क्यों? क्योंकि देखो जितना सैंड निकाल दोगे उतना पानी के लिए रेजिस्टेंस नहीं रहेगा, पानी सैंड रोकेगा, उसको सीप इन होने देगा. यहाँ पे जितना आप सैंड निकाल रहे हो उतना ऐसा इमेजिन करो कि ऑलमोस्ट एक सीमेंट का चैनल ही बना दिया ना आपने, वहाँ से पानी से फ्लो हो रहा है फिर पत्थर के ऊपर से. क्लैरिटी आ रही है नहीं आ रही? राइट ओके आगे. अभी अगेन पेज, अ पार्टनरशिप फॉर एक्शन ऑन ग्रीन इकोनॉमी, अ यूएन मैकेनिज्म टू असिस्ट कंट्रीज ट्रांजिशन टुवर्ड ग्रीनर एंड मोर इंक्लूसिव इकोनॉमीज इमर्ज्ड एट. फैक्चुअल है, पढ़ा है क्या आप लोगों ने ये सब? हैव यू स्टडीड दिस? राइट, वेरी गुड. ओके चलो, ये क्या है? जुलीफोरा प्रोपिस, जुलीफोरा मेंशन्ड इन न्यूज. क्या है ये? हाँ, इन्वेजिव स्पीशीज. सो इन्वेजिव स्पीशीज क्या करने वाला है? ये टेंड्स टू रिड्यूस द बायोडायवर्सिटी इन द एरिया इन विच इट ग्रोज. क्लैरिटी? ओके. अर्थ मैग्नेटिक फील्ड हैज रिवर्स्ड एवरी फ्यू हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स. यस, अभी भी अगर आप न्यूज देखा होगा 2-3 days बिफोर अमेरिका तक आपको ये जो ऊपर का ही है ना नॉर्दर्न लाइट्स ये दिख गए थे. नॉर्दर्न लाइट्स इज एसोसिएटेड विद वॉट? मैग्नेटिक फील्ड. राइट, सो वेन अर्थ वॉज क्रिएटेड देर वॉज 54% ऑक्सीजन, नो कार्बन डाइऑक्साइड. ऐसा होगा क्या? राइट, दिस इज गॉन. करेक्ट पूछा है ना, एलिमिनेट हो गया. वेन लिविंग ऑर्गेनिज्म ओरिजिनेटेड दे मॉडिफाइड. अरे भाई करने ही वाले हैं, मैं भी अभी सांस ले रहा हूँ, मॉडिफाई कर रहा हूँ कुछ ना कुछ. क्लियर है? नहीं सो वॉट शुड बी द आंसर हियर? वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, सिंपल. ओके, लेट अस जस्ट ट्राई एंड सॉल्व 20 टुडे. ये तो आपने पढ़ा होगा, पखोई. पखोई कहाँ पे? ये पढ़ा पखोई, अरुणाचल प्रदेश. इट इज इन अरुणाचल प्रदेश. राइट, एटलीस्ट मेरे जो स्टार्टिंग के सेशंस है एनवायरनमेंट के वो देख लो, सारे नेशनल पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, ये सब तो कवर हो जाएगा आपको बहुत अच्छे से डिटेल में. राइट, सो इट इज गोइंग टू बी हियर पखोई. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज पक्के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. पक्के नाम सुना होगा फिर आपने. राइट, लोकेटेड इन द फुटहिल्स अरुणाचल प्रदेश. इट वॉज रीम्ड एज पोखोई इन 2001 एंड बिकेम द पोखोई टाइगर रिजर्व. इट इज अमेजिंग हॉर्नबिल. वहाँ पे क्या मिलेगा आपको? हॉर्नबिल. केबुल लामजम पता है आपको कहाँ पे है? ओके, नोक्रेक भी पता है आपको, मेघालय में है. फकीम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है आपको पता है? सो इट इज इन नागालैंड. चलो, क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट इज इनकॉर्पोरेटेड फर्स्ट टाइम इंडिया बायगाज. राइट, अभी देखो इसमें कुछ पता नहीं है मुझे, तो भी मैं ज़रा शांति रखूँगा. शांति कैसे रखूँगा मैं? देखो, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट ऑफिशियली डिसाइड्स डिक्लेयर्स हैबिटेट ऑफ प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स. हमने अभी मैंने आपको सारे मिनिस्ट्रीज पढ़ाए हैं. ट्राइबल आया तो किसका अंडर आता है जुरिस्डिक्शन? ट्राइबल मिनिस्ट्री. तो ऑटोमेटिकली 3 इज एलिमिनेटेड. समझा? हमने जो मेहनत किया है ना हर एक मिनिस्ट्री पढ़ने का, उसका ये डिविडेंड है.
कि मैंने ट्राइबल रिलेटेड कुछ भी आ गया तो नोडल कौन होगा? ट्राइबल मिनिस्टर, इट इज़ नॉट एनवायरमेंट मिनिस्ट्री। क्लैरिटी है? उससे लिमिनेट हो गया आपका, ऊपर का कोई लेना देना नहीं आप। ओके ये हमने ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है। विच ऑफ द फॉलोइंग वुड स्प्रेड द प्लांट डिजीज? एवरीथिंग, राइट। चलो आगे, हाउ इज नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल डिफरेंट फ्रॉम सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड? राइट, एनजीटी हैज बीन एस्टेब्लिश्ड बाय एक्ट, वेयर एज सीपीसीबी इज एग्जीक्यूटिव ऑर्डर। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है क्या? वो भी एक्ट है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, राइट। सो वन इज गॉन, करेक्ट पूछा है तो, राइट आपका आंसर आ गया। एनवायरमेंटल जस्टिस हेल्प्स रिड्यूस द लिटिगेशन एंड हायर कोर्ट्स, वेयर एज प्रमोट्स क्लीननेस। हाँ ये तो सही है, राइट। टू, ग्लोबल अलायंस फॉर क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट? राइट, अभी इंडिया वॉज इंस्ट्रूमेंटल इन क्रिएशन, मेंबरशिप डज नॉट क्रिएट एनी बाइंडिंग ऑब्लिगेशन, ये तो सही होगा, इज आउटकम। अभी टू इज देयर, राइट। सो नाउ यू हैव टू सी, आंसर इज ओनली टू, राइट। ये ऑटोमेटिकली सही है, ये दोनों फैक्चुअल है, क्लियर है? ओके, क्योंकि दो बहुत जनरलिस्टिक है ना, राइट। मोमेंटम फॉर चेंज क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ बेस्ड ऑन, किसने चालू किया ये? सो इट इज इनिशिएटिव ऑफ UNFCCC। ओके चलो, ट्रैफिक इज इट अंडर UNEP? हाँ, किसके अंडर होता है ट्रैफिक? या सो ट्रैफिक कम्स अंडर व्हाट? राइट, इट इज अ जॉइंट इनिशिएटिव बाय IUCN एंड WWF। सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग, सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट। ओके, ये बहुत सिंपल सिंपल चीजें है ना, राइट right? काफी सिंपल सिंपल चीजें हैं। एडवांटेजेस बायो रेमेडिएशन, ये भी पढ़ा होगा आपने एनवायरमेंट में, बायो रेमेडिएशन, राइट। बायो मतलब कुछ तो ऑर्गेनिक प्रोसेस यूज करो साफ सफाई करने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायो रेमेडिएशन, राइट। इट इज अ टेक्निक ऑफ क्लीनिंग अप पोल्यूशन बाय एनहांसिंग सम बायोडिग्रेडेशन प्रोसेस। एनी कंटेमिनेट विद हैवी मेटल्स सच एज कैडमियम कैन बी रेडिली एंड कंप्लीटली ट्रीटेड, राइट, यूजिंग ऑर्गेनिज्म। जेनेटिक इंजीनियरिंग कैन बी यूज टू क्रिएट माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ओके, बायो रेमेडिएशन, यस। सो नाउ कंप्लीटली थोड़ा आप डाउटफुल बोल सकते हो, राइट। सो दैट इज वाई आंसर इज गोइंग टू बी 1 and 3। कंप्लीट कुछ भी बायो रेडिएशन नहीं कर सकते हो ना आप, एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गया वो, तो उसको एलिमिनेट कर दो। क्लियर है? नहीं है तो ऑटोमेटिकली आंसर क्या आ जाएगा आपका? 1 and 3। ऑनलाइन स्टूडेंट्स आर यू ऑल विथ मी? राइट, चलो। ह्यूज फॉल इन द स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई पॉलिनेशन ऑफ सम प्लांट्स कुड बी एडवर्सली अफेक्टेड, यस। देयर कुड बी ड्रास्टिक इंक्रीज इन फंगल इन्फेक्शन ऑफ सम कल्टिवेटेड प्लांट्स, राइट। ये ऐसा उल्टा है, इट कुड लीड इन द फॉल इन द पॉपुलेशन, या सो 1 and 3 शुड बी द आंसर। ओके, 1 and 3 इज द आंसर। ये देखो, अभी इज इट पॉसिबल टू प्रोड्यूस अलगे बेस्ड बायोफ्यूल्स, राइट, बट वॉट आर द लिमिटेशंस? इट इज ओनली प्रोड्यूस इन सी। सी क्यों? अंदर भी बना सकते हो आप, वाटर बॉडी क्रिएट करो और अंदर बना दो। सो वन इज गॉन, राइट। थ्री तो पढ़ना ही नहीं है। सेटिंग अप एंड इंजीनियरिंग द अलगे बेस्ड बायोफ्यूल प्रोडक्शन रिक्वायर्स हाई लेवल ऑफ एक्सपर्टीज, हाँ लगेगा ही। सो 2 and 3 शुड बी आंसर, वो उसका लिमिटेशन है, राइट। काफी ईजी है। चलो लास्ट, इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ मिटिगेटिंग द इम्पीडिंग ग्लोबल वार्मिंग ड्यू टू एंथ्रोपोजेनिक एमिशंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी पोटेंशियल साइट्स फॉर कार्बन सीक्रेस्टेशन? एबेंडन अनइकोनॉमिक, ओके, डिप्लीटेड ऑयल रिजर्व्स, सबटेरेनियन सलाइन फॉर्मेलिटीज। कहाँ पे करोगे कार्बन सीक्रेस्टेशन? यू कैन डू एवरीवेयर। ओके चलो, सो टुडे दिस शॉर्ट सेशन विल एंड इट हियर। टुमारो विल हैव अ लॉन्ग सेशन वेर वी कवर मैक्सिमम थिंग्स। टुडे आई वॉज लिटिल अनवेल, द फीवरिश लग रहा है, सो आई विल नॉट एक्सटेंड माई सेल्फ सो दैट आई कैन रिकवर बाय टुमारो। ओके चलो, बेस्ट ऑफ लक, स्टडी वेल, एनवायरमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। ओके चलो, बाय।